अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। आई होप यू ऑल गाइस आर डूइंग वेल। मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और मैं अभी उठा हूँ तकरीबन ना कोई 4:12-13 हो रहे हैं और एटलीस्ट ना आज मैं 7.5 घंटे कह लें या फिर 7.25 घंटे कह लें सोने के बाद उठ गया हूँ। वैसे मैं कोशिश कर रहा हूँ कि ना 1-2 दिन ऐसे गुजारे जाएँ जिसमें ना मैं 4 घंटे या मैक्सिमम 5 घंटे सोने के बाद उठ जाऊँ, क्योंकि ना पिछले दिनों से मैं काफ़ी ज़्यादा सो रहा हूँ। तो आई थिंक कि ना मैं 2 दिन तो ऐसे रख ही सकता हूँ कि जिसमें ना मैं 4-5 घंटे सोने के बाद उठ जाऊँ और जो फिर टाइम बचे वो आइल्स की तैयारी के लिए दूँ। मतलब कि जो 2 घंटे अजाफी बचे ना वो आइल्स की तैयारी के लिए दूँ। तो ये ट्राई कर रहा हूँ लेकिन हो नहीं पा रहा। जिस तरह आज भी ना मैंने कोई 12:40 का एक अलार्म लगाया था कि मैं 12:40 तक उठ जाऊँगा, लेकिन उस वक्त मैं उठ नहीं पाया। उसके बाद फिर मैंने लगाया था 3:50 पर अलार्म, या 3:40 कह लें, 3:40 पर लगाया था। 3:40 पर भी ना मैंने उसको बंद कर दिया। मैंने कहा और थोड़ा सा और सो जाते हैं, लेकिन उसके बाद नींद ही नहीं आती। उसके बाद फिर मैंने कहा उठ जाता हूँ, ये ना हो कि अगर अब मेरी आँख लग गई ना तो 2-3 घंटे मैं और सो जाऊँगा। तो इसलिए ना फिर मैं उठ गया। तो अभी यही है कि आज जो है ना जो मैंने पढ़ाया था ना बच्चों को अकेडमी जाकर, उन सर ने मुझे बुलाया है। हो सकता है कि उन्होंने मुझे पेमेंट करनी हो, तो उस पेमेंट को इस्लामाबाद ट्रिप के लिए भी इस्तेमाल करेंगे और बाकी जो लैपटॉप सही करवाया है उसमें भी यूटिलाइज़ करेंगे। तो यही है कि आज मेरे पास है कोई 3 घंटे हैं 4:15 से लेकर 7:30 तक, जिसमें से पौना घंटा तो मेरा लग जाना है तैयार होने में। जो बेसिक रूटीन में फॉलो करता हूँ, ब्रश करना, उसके बाद नहाना, उसके बाद फिर दलिया खाना और उसके बाद फिर मैंने सर को मिलने जाना है, तो तकरीबन आधा पौना घंटा उसमें लग जाना है। उसके बाद फिर मेरे पास सिर्फ 1.5 घंटा बच जाना। 1.5 घंटा मैं ब्लॉग की एडिटिंग दूंगा और आइल्स की तैयारी जो है ना इंशाल्लाह फिर कल कर लेंगे। तो अभी आज का ब्लॉग शुरू करते हैं। लेट्स स्टार्ट दिस ब्लॉग। टूथपेस्ट पता नहीं कहाँ की, नज़र नहीं आ रही। मेरी टूथपेस्ट कहाँ पड़ी है? अच्छा ये पड़ी। अभी पानी आ रहा था फुल तेज़ और देखें अभी ख़त्म हो गया। अब तो पानी आना भी नहीं तकरीबन 1 घंटे तक। तो यही है कि ना अभी सिर्फ ब्रश करेंगे और मुंह धोएंगे। नहाने का जो काम है ना वो ऑफिस जाने से पहले ही कर लेंगे। पानी की बोतल ले लेता हूँ। ये एक पानी की बोतल ले ली। तो मुंह धोने के लिए ना ये कैन से पानी लेंगे, क्योंकि ये कैन का पानी जो होता है ना साफ़ है। ये क्या हो गया मम्मा? रोज ਕੱਢਦੀਆਂ ਲਾਇਨਾ ਇੱਥੋਂ ਚੁੰਦਾ ਵਾ ਇੱਥੋਂ ਚੋ ਕੇ ਨਾ ਇੱਥੇ ਆਇਆ ਭਰ ਜਾਂਦਾ। ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ? पानी गिर क्यों रहा है? ਪਰ ਇਹ ਕਿੱਥੋਂ ਆਉਂਦਾ ਵਾ? रोज़ साफ करते हो? ਹਾਂ ਕੱਲ ਵੀ ਕੀਤਾ ਤੇ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਚੁੱਕਿਆ ਵਾ, ਡੱਬਾ ਚੁੱਕਿਆ ਵਾ और जगह कोई इशू होगा? कहाँ से आ रहा है? ਇਹਦੇ ਚ ਸੁਰਾਖ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ नीचे न चले सुराख। मुझे लग रहा है ऊपर लगा हुआ पानी, ऊपर से ना गिरता है। ये यहाँ से मेरे को गिरता कतरे कतरे। हो सकता है। कूलिंग में है ना कर दी थोड़ी, मैंने 3 कर दी है तो पानी मेल्ट हो जाता है फिर। हाँ अपनी थोड़ी की करके ना इस वजह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुले बादाम 2 गुना सस्ते पड़ जाते हैं। अच्छा, पहले तो ऐसा होता था कि अगर पैकेट के लाओ ना खुले लाओ तो आधे आधे का फ़र्क होता था। अगर पैकेट में 5 है ना तो खुले 10 बादाम होंगे। अभी ना 5:25 हो रहे हैं और ना मैंने तकरीबन नाश्ता करने के बाद ना आधा घंटा भी लोग की एडिटिंग को दी है और मैंने अभी और टाइम देना था, लेकिन ना क्योंकि मैंने सर से मिलने जाना है इसके लिए ना अभी सबसे पहले मैं तैयार होऊंगा। ये कपड़े रेडी हैं और आज जो है वो लाइट भी नहीं गई। वैसे लाइट जाती 5:15 बजे और 6:15 बजे आती, लेकिन जो कि आज लाइट नहीं गई इसलिए ना पानी आ चुका होगा। तो सबसे पहले मैं नहा लेता हूँ और अच्छे कपड़े पहन के फिर जाता हूँ सर से मिलने और फिर वहाँ से वापस आकर लोग की एडिटिंग को दोबारा कंटिन्यू करूँगा। वैसे मैं ऑफिस जाने से पहले नहाता हूँ या फिर उठते साथ ही नहाता हूँ। आज ना बीच में नहा रहा हूँ। ये शर्ट होगी और पैंट, ये पैंट। तो
अभी ना मैं तैयार हो चुका हूँ। ये अच्छा किया कि मैंने नहाया हूँ, तो रात को ना ऑफिस जाने से पहले नहाना नहीं पड़ेगा, टाइम बच जाएगा। तो अभी ना मैं चलता हूँ सर से मिलने के लिए और फिर वापस आकर ना व्लॉग की एडिटिंग स्टार्ट करता हूँ। तकरीबन ना अभी कोई टाइम हो रहा है 5:45 हो रहे हैं और मेरे ख्याल से मुझे 45 मिनट लग जाने वहाँ पर, तो 6:30 तक मैं वहाँ से आ जाऊँगा। उसके बाद ना मेरे पास तकरीबन 1 घंटा होगा, 7:30 बजे मैं उठूँगा और फिर ऑफिस जाने के लिए तैयार होना शुरू होऊंगा। वालेकुम। मैंने तो अपनी बहन को कहा था कि ना मैं आलू और अंडे खुद रख लेता हूँ, लेकिन मेरी बहन कहती मैं रख देती हूँ। ये बहन इसके में मिट्टी लगी हुई है। अच्छा, इसको साफ़ कर दें। आलू मीडियम साइज़ का ना, ना ज़्यादा छोटा हो ना ज़्यादा बड़ा, ठीक है। इसमें रखनी बहन आपने, इसको हम पानी से भर देते हैं। बहन तो टूटी तेज़ करें, मेरे दोनों हाथ बिजी हैं। बहन इस टूटी को 2x पे लगाएं सर। बहन ये तो 5x हो गई। बहन रुक जाए, मैं हाथ गया। बड़ा पतीला उठाओगे तो क्या होगा? अभी चूल्हा जला देता हूँ और ना तकरीबन अभी कुछ 7 बज रहे हैं और 7:30 बजे तक ना मैं आलू खा लूँगा। वैसे मैं लेट खा रहा हूँ, मुझे चाहिए था कि आधा घंटा पहले ही खा लेता, लेकिन कोई नहीं। 7:30 बजे खाऊँगा आलू और 8 बजे खाऊँगा खाना। अब एक हाथ से मैं व्लॉगिंग बना रहा हूँ, एक हाथ से माचिस ला रहा हूँ, यहाँ से लेते हैं। बनना ही बनना ही बनना ही बनना ही। इसमें गैस काफ़ी थोड़ी है। हाँ अब ठीक है। मैं ऑफिस जाने के लिए ना बस खाना खाने लगा हूँ, तो पहली रोटी ये बनी और पहली रोटी ना मैं लूँगा। मैं इसी छाबी में ले जाऊँ कि इतना फ्री ना हूँ। अच्छा, प्लेट में ले लेते हैं। अच्छा जी अम्मा, तो सालन जो है ना मम्मा पहले ही अंदर रख चुकी हैं। माशाल्लाह से देखें इतना अच्छा सालन है, गोश्त और अरबी, और ये भी आलू और अंडे। ये पहले खाऊं कि ये पहले खाऊं? पहले खाना खाऊं? अच्छा जी, माशाल्लाह से काफ़ी अच्छा सालन बना है, अरबी और गोश्त। मम्मा अरबी इतनी मज़ेदार क्यों होती है? इसका असल नाम अरबी है कि कुछ और है? अरबी। अच्छा अरबी नाम है, वाव के साथ। हम अरबी कह रहे थे बे के साथ। सोचे मैं अगर दुबई चले जाऊँ और मैं जाके कहूँ कि मैंने अरबी खानी, को तू सानू खाना है यही इस तरह से। मैं इस तरह हो सकता है मैं वो अपनी ज़ुबान में कहेंगे। पापा जी कल पता करोगे जो लाहौर से इस्लामाबाद ट्रेन जाती हैं? वैसे जो हम फैसलाबाद गए थे उसकी टाइमिंग बिल्कुल सही थी, 6 बजे ट्रेन निकलनी थी और 8 बजे उधर आराम से। इस्लामाबाद भी इस तरह होना कि 8-9 बजे हम पहुँचे उधर इस्लामाबाद, तो फिर बेहतर है, आराम से मुख्तलिफ जगह फिर सकते हैं। पापा जी इस्लामाबाद डायरेक्ट जा सकती है कि रावलपिंडी जाएगी? वैसे मुझे लगता नहीं कि इस्लामाबाद जाएगी। इस्लामाबाद के वैसे स्टेशन है ट्रेन का। चलो फिर कल पूछना कि क्या हिसाब है। अगर इतने टाइम की नहीं मिलती फिर यही कि रात की मिल जाए, रात 12 से लेकर 6 बजे तक। है ना, आप नेट में भी सर्च करेंगे, आपको भी टाइमिंग का आइडिया होगा। तो बहन इतनी ठीक है। हाँ जी, फैसलाबाद की महंगी है। हाँ फैसलाबाद का 2 घंटे का सफ़र है लाहौर से, और लाहौर से मुल्तान का सफ़र है 4.5-5 घंटे का, और प्राइस दोनों की सेम है, 800 रुपये। हम शालीमार पर गए थे ना, उसका किराया ज़्यादा है। मम्मा मूसा पार्क पर गई थी। वैसे शालीमार एक्सप्रेस अच्छी थी। अब ये आपके ख्याल कौन सा टाइम सही रहेगा इस्लामाबाद जाने के लिए? रात का कितने बजे पहुंचती है? 5:30। ठीक है, 5:30 रावलपिंडी पहुंचे तो उसके बाद इस्लामाबाद पहुंचने में भी 6:30 बज जाने। तो ठीक है, फिर 6:30 के बाद नाश्ता किया वहाँ पर, उसके बाद फिर घूमा फिरा रात को वापस। रात की भी देखनी पड़ेगी कि रात की कितने बजे की निकलती है रावलपिंडी से ट्रेन। 6 बजे सही है, रात को 6 बजे की ट्रेन में वापस। तो अभी ऑफिस के लिए निकलते हैं। रात 12:30। हाँ बहन ये ठीक लग रही। रावल एक्सप्रेस 4:35 4:30। बहन थोड़ा सा ऊपर ही लगा लेना, 5 पर लगा लें। ठीक है बहन, अल्लाह हाफिज़। पापा अल्लाह हाफिज़, मम्मा अल्लाह हाफिज़, सबको अल्लाह हाफिज़। टेक केयर, बाय बाय।
अस्सलाम वालेकुम जी। मैंने केले नहीं खाए, ये दलील में डाल देना। नहीं नहीं, फिर दोपहर को खा लूँगा। खा लो, अभी खा लो। अभी खा लूँ? हाँ अच्छा चलो ठीक, खा लो एक खा ले तुम। अभी ना 8:15 हो रहे हैं और ना मैं तकरीबन ना ऑफिस से कोई 7:10 तक आया था और उसके बाद ना मैं नहाया हूँ, ब्रश किया, फ्रेश हूँ और तकरीबन ना 7:30 बजे से लेकर ना अभी तक मतलब पौना घंटा लगा ले व्लॉग ही एडिट कर रहा हूँ और कोशिश कर रहा हूँ कि जो पिछले व्लॉग्स का बर्डन है ना उसको कम किया जाए ताकि फिर सारे पिछले व्लॉग्स क्लियर हो जाए। यहाँ पर सोफे में बैठ के कर रहा था क्योंकि अंदर कमरे में सो रहे हैं, यहीं पर बैठ के काम कर रहा हूँ। अभी 15-20 मिनट और काम करूँगा और उसके बाद फिर सो जाऊँगा। पापा भी जल्दी उठ गए और ये देखिए माशाल्लाह से ना जो उस दिन मैंने आपको दिखाए थे ना, क्या कहते हैं इन्हें? टैग है। टैग? अच्छा ये कपड़ा पे लगते हैं? फिर शीशे परफ्यूम वाली शीशे पे लगते हैं, परफ्यूम वाली? अच्छा जी। तो ये देखें पापा ने इस तरह चमका रहे हैं। इसको कैसे चमकाया आप? ये तो बिल्कुल अच्छे तरह से नज़र आने शुरू हो गए, पर इनका कलर डिफरेंट है। हाँ वही कलर है। हाँ लेदर दो तरह का लेदर है। एक रेड है, एक है ब्राउन टाइप। ये रेड है। आपने शायद मेरा पिछला व्लॉग देखा, राम गोपाल हवेली गए थे, उस दिन मैंने आपको टैग दिखाए थे, बिल्कुल भी ना इसके ऊपर से कुछ नज़र नहीं आता। और ये देखें पापा ने ना आज कितने अच्छे चमकाए। पापा ये वही है कि दूसरे हैं? अच्छा कोई और है? वो यार नीचे नहीं गए थे, बीच में वैसे यार वो ख़राब हो गए? हाँ। तो वो वाले नहीं है, ये ना दूसरे ये ख़राब हो गए। मुझे कैसे पता लगा कि दूसरे पापा ने शापर से निकाल रहे हैं, तो मुझे आइडिया हुआ कि ये तो दूसरे हैं। ये तो काफ़ी ज़्यादा हैं पापा माशाल्लाह से। काफ़ी कितने होंगे? 300-350। 300-350? तो इस तरह हर किसी को इस तरह करोगे हाँ तो काफ़ी टाइम लग जाना। मैं आपकी हेल्प कर देता हूँ। मैंने आपसे नहीं होना। नहीं पीछे पीछे जो स्टिकर लगा, स्टिकर ना उतर जाए ना तुमसे। ना करूँ? देख लो कर देता हूँ। वैसे 50 मैं भी कर दूँगा, कहो तो आ जाता हूँ। हाँ नहीं हो सकते हैं वैसे मेरे से। तुम इस तरह करो, हाँ जी मैं करता हूँ तो मैं ऐसे ऐसे मारता हूँ जो है कुछ सूखा कपड़ा पर मारी जो है। ठीक है। आप ये ब्रश मारोगे, मैं सूखा कपड़ा ये वाला ऐसे करके ना ऐसे। ठीक है, मुझे पकड़ाई जो। ठीक है। नहीं इसको जो है ना, नहीं ये मैं फिर ये काले हैं? ये नीला सा, ये नीला नहीं काम होगा। कालों को लेदर रखने? ज़्यादा रख देंगे। ठीक है, लाओ फिर मुझे कपड़ा तो मैं करता हूँ। लाओ अभी आ गए हाँ मैं भी आ गई। रगड़ने? हाँ मैंने पता। हाँ देखो मैंने बड़ा आ गया काम करने का। देखो बस ही कर रहे हो, बस एक बार करके ना पापा को दिखा दिया करो। देखो दो मामा मुझे दो, मैं साफ करूँ। अच्छी तरह कर रहा हूँ।